Welcome back to the channel. I hope all of you guys are doing extremely well. देखते देखते literally time भी निकल गया. 5 days are gone. And Nikhil is going to land in Mumbai in just few hours. तो मैंने सोचा कि ये सही वक्त है to film this video. Like you guys know from the title, because I needed to film this while Nikhil is not here. And literally आज आधा दिन मेरा इस घर को साफ करने में गया. There was pretty much a lot of mess from our trip. हमारे सारे suitcase में वैसे ही सामान रखा हुआ था. And there was a lot of clutter. इतने सारे कपड़े जो धोए थे. तो पूरा का पूरा घर आज मैंने अकेले साफ किया है. Because the maid's not working in a house, nor is the cook. So सारा का सारा काम I've been doing since the time of come back from US. So I just spent the day cleaning the house and it felt amazing. Kehna hai na, when you declutter your house, you declutter your mind. I'm feeling that today, okay? But honestly, I'm proud of myself ki maine ghar ko bahut acche se saaf kiya hai. And I'm not trying to show off, I'm just feeling happy. You know guys, like, it's gonna be 3 years for our wedding anniversary on the 30th and 31st of Jan. Like literally 3 saal hone wale. And I sometimes just cannot believe it ki kitne tezi se jo hai टाइम गया है. बिकॉज इट जस्ट फील्स लाइक येस्टरडे आई वॉज प्लानिंग अबाउट आर वेडिंग एंड यू नो निखिल प्रपोज टू मी एंड वी वर प्लानिंग टू गेट मैरिड एंड पूरा शादी मैंने प्लान किया एंड एवरीथिंग एंड टाइम हैज़ फ्लोन सो फास्ट तब से लेके अब तक कि बिलीव ही नहीं होता कि 3 साल भी होने वाले हैं. बट इट जस्ट फील्स अमेजिंग लाइक 3 years for marriage, it's amazing. And this year it's going to be almost a decade of me and Nikhil getting to know each other. And let me just tell you a small story. Like जब हमारी शादी हुई थी उसके 3 months में मैं प्रेगनेंट हो गई थी. इफ़ यू आर न्यू ईयर आई एम जस्ट टेलिंग यू, लाइक 3 months में मैं प्रेगनेंट हो गई थी. इट वॉज अ वेरी अनप्लान प्रेगनेंसी, बट आई वॉज सो हैप्पी. इट वॉज द बेस्ट गिफ्ट God could have given our marriage, so I'm very grateful. लेकिन the first anniversary we became parents का ही पैदा हो गई थी 13th of December को. तो हम लोग इतने busy थे being parents and we used to be so tired staying up the whole night and everything कि हमारा first anniversary was literally like we didn't get to celebrate it and we had no complaints. फिर second anniversary जो था फिर से भी I was like really really sick and Nikhil had like surprised me with a bouquet of flowers because मैं बहुत बीमार थी. And this year I'm feeling amazing. Have to make this anniversary really special. And of course anniversary cannot be special without a gift. वैसे तो निखिल बिल्कुल भी एक gift वाला person नहीं है. He doesn't like gifts and everything. But I thought I have to make it special for him. मैंने सोचा कि मैं उसको क्या gift दूँ, because honestly like he has everything. Like whatever he wants, he has it. And निखिल को ऐसा है कि मुझे कुछ gift मत दो. Like वो उसके लिए best gift होगा if I transform myself, if I stay happy, healthy, fit, and that would be like the best gift for him. लेकिन of course I had to give him a gift and I had to make it a surprise because मुझे surprise देना बहुत ज़्यादा पसंद है. Like if you follow me from a long time, you guys know how much I love surprising the people I love a lot. Like I surprised my parents with their first car and I just feel like I need to do something for Nikhil. तो मैंने बहुत सोचा कि what could be the surprise. मैंने सोचा कि क्या हो सकता है एक चीज़ जो मैं निखिल को गिफ्ट कर सकती हूँ. और ये प्लान मेरे दिमाग में बहुत टाइम से चल रहा है. सो जब हम US के ट्रिप पे थे आई वॉज लिटरली लाइक अपना अपना तरीका यूज़ करके मैं निखिल को बार बार पूछ रही थी, निखिल तुझे क्या चाहिए, ऐसी क्या चीज़ तुझे चाहिए गिफ्ट में या जो भी है, यू नो. और निखिल हमेशा बोलता रहा कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए. पर हाँ, एक चीज़ मुझे जो ऐसी चाहिए इज़ अ इलेक्ट्रिक स्कूटी जो मैं थोड़े टाइम के बाद खुद के लिए ले लूँगा. मैं उसको बोलती थी तुझे इलेक्ट्रिक स्कूटी की जनरल ऑलरेडी कॉमिट है, राइट? वो हर जगह पर जाती थी. उसने मुझे बोला नहीं शैनिस, एक स्कूटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं यहाँ वहाँ जाते रहता हूँ, तो यू नो बहुत सारे जगह पर आई कॉन्ट टेक द कार, आई नीड द स्कूटी. एंड मैं जब मम्मी से भी मिलने जाता हूँ आई हैव टू टेक द स्कूटी ओनली. तो आई वॉज लाइक यू नो वॉट, इट्स डन, इट्स डिसाइडेड कि मैं निखिल को इलेक्ट्रिक स्कूटी देने वाली हूँ. पर अभी ऑनेस्टली लाइक मेरी फट रही है थोड़ी बहुत. आई एम लाइक आई डोंट नो कि निखिल कैसे रिएक्ट करने वाला है, बिकॉज जैसे ही वो अपने ट्रिप के लिए निकल गया था ऑस्ट्रेलिया, उसके अगले दिन ही मैंने जाके स्कूटी उसके लिए बुक कर दी. एंड आई वेंट टू द ओला शोरूम, ओके गाइज, बिकॉज मुझे याद है मैंने निखिल को पूछा था वॉट इज़ वन स्कूटी दैट यू वुड रियली लाइक टू वॉन्ट टू गो फॉर, एंड ही टोल्ड मी द ओला इलेक्ट्रिक स्कूटी, बट ही डिडंट टेल मी विच मॉडल और वॉट एवर. सो आज है 20th of Jan, 10 days टू आर 3rd anniversary एंड निखिल इज़ नॉट देयर. सो दिस इज़ द राइट टाइम टू डू दिस. आई एम गोइंग टू एन ओला शोरूम टू सी अ न्यू स्कूटी फॉर हिम, बिकॉज आई ट्राई टू फाइंड आउट बहुत कि निखिल को क्या चाहिए. सो निखिल बिन टेलिंग इज फ्रॉम मंथ्स दैट ही वॉन्ट्स टू गिव आउट हिज एक्सेस एंड गेट द ओला स्कूटी फॉर हिमसेल्फ. तो मैं बोला वाई डोंट आई गिव हिम दैट एज अ गिफ्ट फ्रॉम द एनिवर्सरी. तो अब वो नहीं है तो परफेक्ट टाइम, वरना उसको पता चल जाता और वो बहुत चिल्लाता. इट वॉज फाइन. निखिल को ये कलर बहुत पसंद है, सो आई थॉट आई गिफ्ट हिम दिस, बट ये बोल रहे हैं कि इट्स आउट ऑफ, इट्स डिसकंटिन्यूड. यस, सुना का मेट्रो स्टेशन था. हाँ,
यहाँ पे डायरेक्ट सर्च कीजिए। गाइस गुड न्यूज, मैंने बुक कर दी है। आई विल नॉट टेल यू विच कलर एंड एवरीथिंग, दैट्स अ सरप्राइज, बट आई वेंट फॉर द S1 प्रो विच इज अ टॉप एंड। निकिता को एयर बहुत पसंद है तो मुझे बोलती है कि तेरा वो रेड वाला स्कूटी जो मैं डैड को गिफ्ट किया है वो एक्सचेंज करके मैं ये वाला लेती हूँ। अरे इज नाइस, बट इलेक्ट्रिक इज द फ्यूचर एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू गिफ्ट निखिल दिस। आई डोंट नो व्हाट इज रिएक्शन इज गोइंग टू बी, बट आई नो ही विल लव इट बिकॉज ये चीज उसको चाहिए थी। मैं कितने टाइम से उसके मुंह से उगल मारने की कोशिश कर रही हूँ व्हाट ही वांट्स व्हाट ही नीड्स एंड आई थिंक दिस इज इट। हमारा एनिवर्सरी है 30 और 31 जनवरी को और मुझे बोला गया कि 2 फरवरी को स्कूटर डिलीवर होगा। लाइक इट्स रियली लेट बिकॉज मैंने 20th को बुक किया है एंड दे सेड आई विल गेट इट ऑन 2 फरवरी। फिर भी मैंने सारे जो डॉक्यूमेंटेशन है, वर्क है, सब कुछ एकदम ऐसा फास्ट स्पीडअप किया है, आई सबमिट एवरीथिंग फास्ट, प्लीज़ जस्ट गेट मी द स्कूटर सून, बिकॉज मुझे स्टोर वाले ने बोला था कि कभी कभी ऐसे होता है कि जल्दी भी आ जाता है। सो लेट्स कीप आर फिंगर्स क्रॉस्ड इन होप फॉर द बेस्ट। बट आई एम सो लकी, एग्जैक्टली येस्टरडे इन द नाइट आई गॉट द मैसेज, लाइक आई गॉट अ कॉल फ्रॉम द स्टोर सेइंग कि आपका स्कूटर आ गया है मैम स्टोर में, आप इसको पिकअप कर सकते हो। सो आई वॉज लाइक वाओ, नथिंग बेटर देन दिस। ओरिजिनली मेरा प्लान ये था कि मैं 30th को जो स्कूटर यहाँ पे मंगवा के निखिल को सरप्राइज करूँगी हमारे वेडिंग एनिवर्सरी पे, बट देन आई वॉज लाइक कल एक बहुत अच्छा दिन है, लाइक निखिल आज आ जाएगा, कल रिपब्लिक डे भी है, सो इट्स अ वेरी नाइस डे एंड आई कैन सरप्राइज निखिल, और 30 और 31 को आई कैन प्लान समथिंग रियली नाइस लाइक डेट विथ हिम एंड दिस इज लाइक एन एनिवर्सरी गिफ्ट ओनली। तो अगर जल्दी भी देते तो क्या ही हो जाएगा, उस पर बैठ के हम दोनों ही घूमेंगे ऑन आर क्यूट लोकल डेट्स। तो आई वॉज लाइक यू नो वॉट, आई विल जस्ट सरप्राइज हिम वेन ही कम एंड द बेस्ट पार्ट ही हैज लाइक जीरो क्लू आई एम सरप्राइजिंग हिम एंड इनफैक्ट किसी को भी नहीं पता है एक्सेप्ट फॉर निकिता। अभी जो भी हो आई कांट वेट फॉर निखिल टू कम होम एंड आई कांट वेट कि कल सुबह जल्दी जल्दी आए एंड आई गेट to just surprise him because I've been planning this for such a long time. While मैं अपना shoot कर रही थी बाहर and घर साफ करी थी तो स्कायू महारानी बहुत खेली, अभी अपना TV देख रही है and nowadays she only watches Dinah and Roma. Comment down करो अगर आपके बच्चे भी देखते हैं, like जब से इसने ये discover किया है वो कोई और cartoon देखती ही नहीं है, but even I like it actually, it's very interesting, better than seeing cartoons, काफ़ी सीखने के लिए मिलता है, you see children playing so it's fun. And अभी मैडम जो है मुझसे मांग मांग के हाइड एंड सीक बिस्किट लिया है उसने, बट शी इज़ बिन अ रियली गुड गर्ल द एंटायर वीक, सो आई लाइक ठीक है चलता है। शिकाई आओ, या डैडा इज कमिंग टुडे, डैडी वेयर इज बेबी, वेयर इज बेबी, अपनी दुनिया में खोई। हमारे घर में बस यही मिसिंग था 5-6 दिन। तो निखिल कल रात को आया घर पे जब हम सोए थे, लाइक ही केम एट 3:30-4 in the morning, तो वी वर स्लीपिंग, तो मैं दरवाज़ा खोला पर स्कायू बहुत नींद में थी, तो सुबह अपने पापा को देख के इतनी खुश हो गई है वो, बट अ वेरी वेरी हैप्पी रिपब्लिक डे टू यू गाइस। आई वोर ब्लू, मैंने निखिल को भी बोला तू भी ब्लू पहन ले, अच्छे से तैयार हो जाए, नीचे जाते हैं फ्लैग होस्टिंग देखने के लिए, घूमते घूमते और स्कायू का ड्रेस जो है वो मासी लेके आएगी, मासी ने इसलिए एक स्पेशल ड्रेस खरीदा है, तो उसने बोला मैं भी आ रही हूँ, क्या करूँगी मैं बैठ के घर पे, तो वो आ रही है और फिर हम थोड़ा सा घूमने जाएंगे। मीनवाइल ये भी जो है ऑलमोस्ट सेट हो गया है, दे आस्क्ड मी टू कम बाय 11, तो अभी 10:30 हुए तो हाफ एन आवर टाइम किल करूँगी। तो निकिता ने स्कायू के लिए दोनों ड्रेस लेके आई है, एक ये ग्रीन विथ पिंक और एक ये विच यू थिंक विल लुक बेटर फॉर इट दिस, ना दिस, तो ये वाला पहनाएंगे। आई होप इट फिट्स, विच साइज यू बॉट, अ बिग साइज? नो प्रॉब्लम, 3-4 है ये शायद, एक बराबर है, थोड़ा लूज होगा, थोड़ा लूज होगा, ठीक है देखते हैं। अच्छा हम सब लोग ही रिपब्लिक डे वाले कलर्स में है, और निखिल इन ब्लू एंड स्कायू एंड मासी इन ग्रीन, और स्कायू के टैंट्रम्स शुरू हो गए, डैड्स बैक टू टैंट्रम्स अ बैक, सही कहते हैं बेटिया, अपने टैंट्रम्स तो अपने पापा को ही दिखा सकते हैं, चाहे मम्मी कितनी लीनियंट ना हो और पापा कितने स्ट्रिक्ट ना हो। स्कायू को एक्चुअली फ्लैग होस्टिंग दिखाने आया, बट फ्लैग होस्टिंग ऑलरेडी गॉट डन, ये बिल्डिंग में एक्चुअली थोड़ा नॉर्मल स्केल पे कर रहे हैं, पर हमारे दूसरे बिल्डिंग में लिटरली बच्चों का फैंसी ड्रेस कॉम्पिटिशन ऑल भी चल रहा है और नाश्ता पानी भी चल रहा है, पर हमने बोला वी विल जस्ट टेक अ वॉक अराउंड टुडे एंड सी। हाँ, नाश्ता पानी के लिए पैसा देना पड़ता है, फ्री का नाश्ता पानी नहीं है, गाइस से कॉफी पियेंगे। अरे निखिल, निकिता वांट्स टू सेल अ स्कूटी, क्यों अप्रिलिया फोटो डैड का है ना, वो बोलती मेरा 40,000 रुपया जाता है स्कूटर में पेट्रोल डाल के, 40,000 एक बार में नहीं, पूरा टाइम अब तक लगेगा,
तो वो बोल रही है कि महीना का 200 रुपए जाएगा इलेक्ट्रिक में, तो वही चाहिए। तो क्या चाहिए, उड़ के जाए? अरे पर उसको 200-300 रुपीस ही बजट है पर मंथ। एक काम, गाड़ी सीख ले, एमजी कॉमेट चला मेरी चली की तुझे। तो बोलता है कि इलेक्ट्रिक स्कूटर लेते हैं। वैसे भी अभी बहुत जल्द, तुझे पता है क्या है, जल्द श्रेष्ठा फैमिली आजू बाजू आने वाले हैं, तो एक स्कूटर ईवी लेते हैं, तू ले लेना स्कूटर बेच। नहीं बट इसको खुद का चाहिए ना, तो तू ईवी ले ले स्कूटर बेच के। She wants to test ride, but she's saying I don't know if it's comfortable or not. क्यों, तेरे सामने कौन खड़ा है? भगवान खड़े हैं। मैं तेरे को बोलता हूँ ना कौन सा लेने का, भगवान मतलब ये बोलने के लिए कौन सा स्कूटर गाड़ी लेने का, वो वाला भगवान, वो वाला भगवान नहीं। हाँ। क्या आइडिया? एक ईवी स्कूटर लेते हैं, हम तीनों शेयर करते हैं। मैं नहीं चलाने वाला, मैंने कभी चलने का, मेरे को नहीं चलाने का है। केला चुपचाप आएगी हमारे बिल्डिंग के नीचे, चार्ज करेगी, उसका 200 रुपए बच जाएगा। क्यों, हम लोग के चार्जिंग में एक महीने में चार्ज करने का कितना पैसा जाएगा? एक महीने का मुश्किल से जाएगा 150 रुपए 200 रुपए। बैटरी का पे द मनी फॉर चार्जिंग। अरे नहीं ना, इलेक्ट्रिसिटी बिल में आता है, बिल में आता है। ये देखो निकिता, 150-200, नॉट 400 रुपीस एवरी 3 डेज। निकिता बोल रही है एटलीस्ट 400 एवरी 2 डेज। ये बहुत चलाती है, बहुत अंधेरी बांद्रा टाउन वाउन सब घूम के आती है। चार्ज करते रहो, चार्ज करते रहो, चार्ज करते रहो, घुमाते रहो। और एक पेट्रोल भी रखने का ये बस एक आईडिया है, मैं अपना एक्सेस भेज देता हूँ। ओके ठीक है, मेरी मम्मी कब से बोल रही है एक्सेस देते, मम्मी को, मम्मी का ग्राहक है। और अपन तेरा लाल वाला रखते हैं एप्रिलिया, और ईवी लेते हैं, तो दो स्कूटर जरूरत है बस। कभी ये लेके गई मेरे को चलाना है तो। पर ये तो दूर रहती है ना निकुड़ी, पर ये तो दूर रहती है, क्या करेगी? निकिता बोलती शायद उसको आइडिया हो इतना ईवी का कैसे बात कर रहा है, उसको बिल्कुल आइडिया नहीं, वैसे ही बात करता है ईवी स्कूटर्स के बारे में हर बार। ही रियली वांट्स, आई थिंक आई मेड द राइट डिसीजन। वर्जन 2 आएगी, खुला है, पूछ वर्जन 2 आएगी, पूछ ले वर्जन 2, वर्जन 2 ही वांट्स टू आस्क। या या विलास, गुड मॉर्निंग, कौन सा वर्जन 2 ये है क्या? डिस्काउंट है इसको भी लेना है, पर पहले यही ले। ये वाले का टेस्ट राइड ले सकते हैं, ठीक है बट हाँ तो बोल, हाँ बढ़िया, अगले लेगी क्या? नहीं नहीं नहीं, नहीं वो तो है ऑफ कोर्स। पर ये निखिल की स्कूटर कौन सी है? पर निखिल की स्कूटर कौन सी है? निखिल की स्कूटर कौन सी है? ये वाली है। कॉन्ग्रेचुलेशंस, यू गॉट द ईवी स्कूटर फॉर योरसेल्फ। अरे थर्ड एनिवर्सरी वेडिंग गिफ्ट है। अरे मजाक कर रही हूँ यार निखिल, कुछ भी। अरे पर कांग्रेचुलेशन, इसको चाबी दे, इसको गाइस बिलीव नहीं हो रहा है कि इसकी स्कूटर है। किधर है? सच में लिया? अरे यार देखना पहले क्या बात है, देखेगा अभी। Yeah, this is your third anniversary gift.
इसलिए आज मैंने निखिल को ब्लू टी शर्ट भी पहना है एंड आई वॉज लाइक आई डोंट नो, मुझे ऐसा लगा कि इसको पसंद नहीं आने वाला है गिफ्ट बट अरे यार अभी नहीं मैंने इनको पैसे दिए कि एक्टिंग करना मेरा नाम लगा देना स्कूटर में. नॉट थ्री डेज एक्चुअली 19th को किया था 20th को किया था बुक. हाँ नेक्स्ट डे पे ही किया था. गाड़ी आ गई है तेरी पर परसों आ गई थी रात को एक्चुअली 2nd February को आने वाली थी. बिल्डिंग में चार्जर है एंटी उसका जो थी हां बंदा आपका नॉर्मल तेरे बिना सो रहा है ना सब गाड़ी चार्ज होती है नॉर्मल. नेक्सॉन स्कूटर वाज प्लग लगाओ बस योर स्कूटर वाज गोना गेट डिलीवर्ड ऑन 2nd February बट आई टोल्ड निलेश आई वांटेड एनी हाउ सो इट केम अर्ली बट जल्दी जल्दी सब कुछ किया. बट यू हैप्पी राइट दिस इज द स्कूटर यू वांटेड. यही स्कूटर चाहिए था ना. इतने सारे ऑप्शंस हैं. फर्स्ट स्कूटर है जो मतलब इतनी जल्दी डिलीवर हो गई वही पता है. मैंने सारे सब कुछ बहुत जल्दी भी किया एक्चुअली ऑनलाइन. एक्चुअली वो पोर्श वाला कलर लेने वाली थी पिंक पर वो नहीं चल रहा है अभी. पिंक लेके ये ब्लू बेटर है ना. हां मुझे लगा बिकॉज़ आई रिमेंबर यू सेइंग ब्लू बहुत अच्छा दिखता है इसलिए मैंने निखिल को आज ब्लू कलर टी शर्ट भी दिया पहनने के लिए. कॉन्ग्रेट्स निखिल. थैंक यू. पहले कॉफी पे क्या आता है ओल्ड ओल्ड वन. तुझे पता मैं कितनी कंफ्यूज थी. मुझे मैंने निखिल ने बोला था कि सबसे बेस्ट ओला की है एथर लेनी है ये लेनी है कि क्या लेनी है. ओला बेस्ट है दोनों. बट तूने टीवीएस का जो मैंने कहा बट याद है मैंने यूएस में देखो स्लाइली पूछा था निखिल देखो कौन सा स्कूटर लेगा अगर तू लेना तो बोला ओला लूंगा क्योंकि अब्दुल भाई ने मुझे कन्विंस किया इसके लिए. बट यू आर हैप्पी राइट. वेरी हैप्पी वेरी वेरी हैप्पी. चलो आई एम ग्लैड मेरा सरप्राइज सफल हुआ. लड़कों को तो कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक्स तो खुशी होता है. इट्स लाइक लिटरली मुझे बहुत दिल से खुशी हो रही है. मैंने आप लोगों को बोला मैं कितनी नर्वस हूँ शायद निखिल को अच्छा नहीं लगेगा. कितने का पड़ा? 1,66,000 का. 1,66,000 दिए तुमने. स्कूटर पड़े हमारे पास पर तेरे को ये चाहिए था. अभी आपने देखा ना पूरा भाषण हम लोग लेंगे लेना ही चाहिए. अब लाइक ये क्या हो गया निखिल को आइडिया है क्या मैं सरप्राइज देने वाली हूँ. बट यू हैड नो आइडिया राइट. आई हैव नो आइडिया. बट आपको याद होगा जब शानिज ने आईफोन 11 दिलाया था मुझे तब मुझे गुस्सा आया था क्योंकि क्यों खर्चा किया बिकॉज हमारा कैसा खतरा रहता है कि पर आज तो झूठ नहीं तेरे फेस पे स्माइल रुक नहीं रही है. ईवी तो पसंद है मतलब ईवी स्कूटर्स आई लव ईवी स्कूटर्स एंड कार मतलब फ्यूचर तो उसी का है ना. अब ब्लू यू आर हैप्पी विद ब्लू राइट. तो आई लव ब्लू. लव ब्लू बस. लुक एट द स्माइल ऑन हिज फेस ही कांट स्टॉप स्माइलिंग. खुश हो गया है लड़के. अब लड़कों को गिफ्ट मिलता नहीं है ना तो मिलता तो अच्छा लगता है. हां ये सब थोड़ी चीज सांता क्लॉज गिफ्ट एवरीथिंग. नहीं एक्चुअली तो जब बोलूं सच रीजन क्या है फर्स्ट एनिवर्सरी वी बिकेम पेरेंट्स स्काई वाज वेरी स्मॉल तो हमने अपना एनिवर्सरी सेलिब्रेट नहीं किया कनाडा में. वी वर जस्ट एट होम. सेकंड एनिवर्सरी में आई वाज वेरी सिक तो वी कुडंट सेलिब्रेट. बट थर्ड में एटलीस्ट निखिल इज कमिंग सो लेट मी जस्ट सरप्राइज हिम. मैं 30th को करने वाली थी बट आई वाज लाइक आज ही कर दे. आई एम वेरी बैड इन सरप्राइजिंग. मुझे कुछ नहीं आता. आई डोंट वांट अ सरप्राइज. आई एम नॉट गिविंग यू सरप्राइज बिकॉज़ आई वांट वन. आई एम गिविंग यू बिकॉज़ आई ट्रूली वांट टू सी यू हैप्पी. और मुझे पता था कि क्या दूं तू इतना अमीर है तो सब कुछ है. अमीर का हूँ मैं. तो ये बस मैंने कहा सर ये एक चीज है जो निखिल कब से बोला आई वांट अब लेंगे. एक्चुअली मुझे सब पसंद. मुझे इतर पसंद नहीं. मुझे ओला पसंद. मुझे टीवीएस पसंद. सारे ईवी पसंद. तो मैं कंक्लूड ही नहीं कर पाता था कि कौन सा लेना. बट लेकिन मैंने जब पूछा तो ही वाज लाइक आई विल आई माइट गो फॉर ओला. सो लाइक ठीक है चलो. बिकॉज़ अब्दुस भाई ने मुझे कन्विंस किया. आजा चल और पहले कॉफी लेंगे फिर स्कूटर का डिलीवरी लेंगे. अभी तो कॉफी पीने का ही मन. मैंने उनको बोला यू नो क्या क्यों चाबी को सबको मैंने कहा कुछ मत करना इसको पता चल जाएगा. सो नेचुरल. कुछ खाने पीने का मन नहीं कर रहा है. ट्रस्ट मी इट्स अ गिफ्ट फॉर मी. दिस इज माय एनिवर्सरी गिफ्ट. बोला ये सब प्लास्टिक अभी निकाल देना. इधर बैठा तू. इसको प्लास्टिक एक साल तक नहीं निकलेगा वरना वो तो पसीना आएगा. निकालना तो पड़ेगा. गुड. इसके ऊपर आपको स्कूटर जा रही है बाहर. निखिल को बोला पहले एक तू राउंड मार ले अकेले इस पे. लेट्स सी हाउ यू फील. हम स्काई को पकड़ते. तू जा. स्काई दिस योर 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 योर. दिस इज स्काई स्कूटी. स्काई विल रूम विद द मम. इलेक्ट्रिक बॉय लग रहा है इसके ऊपर. हम परफेक्ट सूट कर रहा है. So smooth, it's looking like a cycle. Nikhil is looking very impressed. No, but it's suiting him. He's looking seriously so cool. What cute task for this? It's looking so cute. It's surprise था ये लगता है मुझे अब तक का. Nikhil is so happy. Like he's so happy with this. Saving the environment. Yeah, it's very nice.
हाँ ऑन ही रहता है। कैसा लगा? कैसा लगा ऑनेस्टली? अच्छा का स्माइल आज बिल्कुल नहीं रुक रहा है, बस ऐसे ही स्माइल करता था वो जब मैं इसकी गर्लफ्रेंड थी, अभी तो ऐसा स्माइल नहीं करता है मुझे देखे, पर चलो एटलीस्ट स्कूटी को देख के ही स्माइल कर रहा है ऐसे आज। हाँ निखिल ऑल द डॉक्यूमेंटेशन वर्क इज डन, थैंक यू सो मच आ सरप्राइज में हेल्प करने के लिए। हाँ चलो तो निखिल अभी हम लोग को राउंड बुला रहा है एंड स्काई यू अभी काफ़ी कंफर्टेबल हो गई। मैंने आप लोगों को बोला कि वो स्कूटी में बीच में बहुत अच्छे से बैठ जाती है, उसको बहुत अच्छा लगता है एंड दिस फील सो नाइस। शुभ दिन पे शुभ काम, बिल्कुल नहीं, दिस इज नाइस, ग्लाइडिंग लाइक रोलर स्केट्स, वाओ दिस इज सो नाइस, वेरी नाइस। एंड निखिल ऑलरेडी बोल रहा है कि मैं उसको टाउन लेके जाऊंगा, यहाँ लेके जाऊंगा, वहाँ लेके जाऊंगा, अच्छा मुराद होता है रशीद भाई के पास जाने का। हाँ स्काई यू लाइक द स्कूटी, भग रही है ये स्कूटर, देखो ना टी शर्ट कैसे चमक रही है, कैसे चमक रही है, ये हमारी नहीं ओला, देखो ट्राई करना है कि ये कैसे चल रहा है, गो नहीं बन रहा, यू लाइक इट, एक मिनट स्टैंड नीचे रखने का, हैंडल ऐसा करने का, पावर बटन दबा के रखने का, ऑफ ऑफ, और हैंडल लॉक भी हो गया, स्मूथ इजी टू राइड, और जब चाहिए ना कुछ दबाने का भी नहीं है, चाहिए तो दबाने का, ऐसा ये देख दबाने का, टच करने का, ये पासवर्ड आया, पासवर्ड आयो कोई ब्रेक दबा के, खिल को मुझे ऐसे देख के कितना टाइम हो गया, आई स्टिल रिमेम्बर डेटिंग के टाइम पे व्हेन यू कम टू मीट मी तो ऐसे ही आता था वो एकदम डाकू बन के, हाँ डाकू फिर से बन रहा है वो बराबर से, एंड ही इज टेकिंग मी आउट फॉर अ राइड, और स्काई अभी मासी के साथ चिल करेगी, सो जाएगी, खाना खा, बैटरी स्कूटर, डोंट ब्रिंग योर स्पीकर, ब्रिंग योर स्कूटी, ब्रिंग, डोंट ब्रिंग स्पीकर्स, ब्रिंग योर स्कूटी। तो येस्टरडे वॉज सच एन अमेजिंग डे, आई एम सो ग्लैड कि जैसे मैंने सरप्राइज प्लान किया था उससे भी बेटर हुआ रियल में, एंड निखिल को इतनी खुशी हुई, खुशी देख के उसकी मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई, लाइक सारी मेरी जो प्लानिंग थी वो जैसे लगा कि सफल हो गई है, एंड कल हमने हैप्पी को भी दिखाया तो हैप्पी को भी बहुत अच्छा लगा, एंड देन फिर हम मम्मी के घर गए, लाइक निखिल की मम्मी के घर गए, एंड हमने उनको भी स्कूटर बताया, उनके लिए भी सरप्राइज था कि मैंने निखिल को स्कूटर गिफ्ट कर दी, तो उन्होंने पूरा पूजा का जो सामान है वो लेके नहीं आया, आज जाके निखिल पूरा वो स्कूटर का पूजा एंड ऑल करवाएगा मम्मी से। बट गाइज दैट्स इट फॉर दिस ब्लॉग, आई होप यू गाइज इंजॉयड वॉचिंग इट, एंड आई विल सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वन।